गाइस आफ्टर अ लॉन्ग टाइम एक और न्यू वीडियो आ चुकी है। मेरे पास कंटेंट की कमी थी और कुछ पंगा हो गया था जिसके कारण बहुत दिनों से वीडियो नहीं आई थी, पर आफ्टर अ लॉन्ग टाइम वीडियो आ चुकी है। वीडियो तुम्हारी ही मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो होने वाली है। तो अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हेलो गाइस, तो कैसे आप सभी। आज की वीडियो ना मोस्ट रिकमेंडेड वीडियो होने वाली है मेरी, क्योंकि मैं कहीं भी जाता हूँ, स्कूल, ऑनलाइन वगैरह वगैरह, कहीं भी जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स या फिर दोस्त लोग हैं जो मेरे यूट्यूब चैनल को जानते हैं, मेरी रोज़ वीडियो देखे, वो भाई इतना रिकमेंड करते थे कि भाई ये इसको रोस्ट कर, इस पर रोस्ट वीडियो बना, हमको इस पर रोस्ट वीडियो चाहिए। अगर तूने बना दी है ऑलरेडी तो फिर से बना। यस, मैंने इस पर रोस्ट वीडियो पहले भी बना दी है, तो अगर तुमने वाली वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और अगर नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में जाकर उस लिंक पर क्लिक करके तुम इसका पार्ट 1 देख सकते हो, जो कि मैंने इसको पहले रोस्ट करा था। आज हम लोग इसको फिर से रोस्ट करने वाले हैं क्योंकि बहुत रिक्वेस्ट आई है, और हालांकि मेरे पास कंटेंट भी नहीं था। तो चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं, और तुम लोग समझ ही गए होंगे मैं किसको रोस्ट करने वाला हूँ। मोस्ट अंडर एस्टिमेटेड भाई, थारा भाई जोगिंदर, जिनको पता ही नहीं है कब रोना है, कब गाना है, कब हंसना है, कब खुशी मनानी है और कब एटीट्यूड दिखाना है। भाई का गाना एक दिन रिलीज हुआ, मजा आ रहा है मजा, गरीब घर का लड़का, और अगले दिन हटा दिया गया। मतलब इससे बड़ी दुख की चीज क्या हो सकती है। गाना आज के आज रिलीज हुआ, कल हट गया, उड़ गया भाई यूट्यूब से गया। और जिसने उस वीडियो को हटाया उस पर वो कुछ नहीं बोल रहा, और जिसने नहीं हटाया भाई उसको ही दोष दे रहे हैं कि भाई इसने मेरी यूट्यूब वीडियो हटा दी। ये तो भाई अमीर बैठा है, मैं भाई गरीब हूँ, मैं थारा भाई जोगिंदर हूँ। भाई मेरी अच्छी खासी वीडियो हटा दी, गाने की वीडियो हटा दी। एक तो वीडियो मिलती है जिससे पैसा आता है, और जिसने हटाई उसको कुछ बोल ही नहीं रहा है। वो तो भैया अपना बोल रहा था कि ये सब स्क्रिप्टेड था, पहले प्लान था, और मेरा भी घाटा हो गया। बेचारे भाई, जिसने हटाई वो सब, मतलब मैं बताता हूँ, ये जो वीडियो हटाना था ये सब कुछ स्क्रिप्टेड था, ठीक है, सब कुछ स्क्रिप्टेड था। थारा भाई जोगिंदर ने उसको पहले से बोल के रखा था कि कल तू स्ट्राइक मार देना और वीडियो उड़ा देना, फिर मैं कैरी मिनाटी, ये ट्रिगर्ड इंसान, जितने भी बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं इनको दोष दूंगा। और थारा भाई जोगिंदर ने बोला था कि अगर तूने ऐसा करता है तो मैं तुझे पैसा भी दूंगा बहुत ज़्यादा, जितना तू बोलेगा उतना, वगैरह वगैरह। और वो बंदा ऐसा करता भी है, पर थारा भाई उसी को ठग देता है। थारा भाई बिल्कुल भी पैसा नहीं देता, और वो अगले दिन एक अपॉलॉजी वीडियो निकालता है, बोलता है सब कुछ स्क्रिप्टेड था। थारा भाई ने मुझे खुद बोला था कि पैसे मिलेंगे, ये सब होगा, पर भाई मुझे कुछ नहीं मिला, एक कौड़ी तक नहीं मिली, और मेरा घाटा हो गया भाई। ये थारा भाई सबसे बड़ा दुनिया का स्कैम करने वाला है। स्कैम 1992 जो वेब सीरीज निकली थी ना, वो भी इससे भी कम है। इसने ये तक कहा, वो भी इसके सामने कम है। पता नहीं मैं क्या बोल रहा हूँ, पर चलो आज के टॉपिक पे आते हैं। मैंने कुछ और वीडियो सिलेक्ट कर रखी है। अब एक टाइम से अगर तुमको कोई बेकार सी लत लग जाए तो आगे तुम और उसको फॉलो करने लगते हो, वैसे ही थारा भाई जोगिंदर के साथ है। वो अपनी जो शौक है, लत है, जो भी बोलो, वो फॉलो करता रहा, और भी क्रिंजी वीडियो निकलने लग गया। तो मैंने कुछ वीडियो सिलेक्ट करी है, चलो उन सबको देखते हैं और उन पे अपनी राय रखते हैं। तुम भी बताना थारा भाई जोगिंदर कैसा है, कितना क्रिंजी है और कितना बकवास। आज मम्मी को सरप्राइज दूंगा। आज आ गया खेत में धनिया तोड़ने। जो जोगिंदर, थारा भाई जोगिंदर इतना धनिया तोड़ेगा, इतना धनिया तोड़ेगा, इतना धनिया तोड़ेगा। ये सब क्या देखना पड़ रहा है। अच्छा है मैं अंधा हूँ। वीडियो हमारे पास है इसकी धनिया की वीडियो। भाई आज मम्मी को सरप्राइज देगा। भाई सरप्राइज देना तो कुछ अच्छा सा सरप्राइज दे दे, क्या धनिया देकर क्या करेगा। मम्मी भी चप्पल मारेगी बेटा, इतना घटिया सरप्राइज मत देना। और अगर मम्मी ने कहा भी है कि धनिया तोड़ कर ला खेत से,
तो ठीक है, ये कौन सा सरप्राइज़ है? मम्मी ने सामने से कहा कि धनिया लाओ, तो धनिया लाने जाता है, बोलता है कि ये सरप्राइज़ दूंगा। और इतना घटिया सा सरप्राइज़ कौन मांगता है? और अगर तुझे धनिया तोड़ना है तो सीधा धनिया तोड़ के घर जाना है, ऐसा छाती छाती पीटने की वीडियो क्या बनाने की ज़रूरत है? और भाई इसको वीडियो एंड करना भी नहीं आता है, पहले ही एंड कर देता है। वीडियो पूरी ख़त्म नहीं हुई, पूरा लेक्चर ख़त्म नहीं हुआ और वीडियो एंड। क्या कहे थारा भाई के? अपनी एक वीडियो में कहते हैं कि भाई तुम यूट्यूबर्स कितने अमीर हो, मतलब कि दिन रात बस पैसा ही बरसता रहता है और हमको एक रात का निवाला नसीब नहीं होता है। एक क्या, तुम 3 टाइम खाते हो खाना, हमको एक टाइम का खाना नहीं नसीब होता है। और हमको छपरी बोलता है, जबकि छपरी खुद निकला, खुद को खुद के मुंह से छपरी बोल रहा है और खुद को खुद के मुंह से हमको छपरी कहता है। मतलब पहले बोलता था कि छपरी यूट्यूबर्स, अब बोल रहे हैं कि एक टाइम का निवाला नहीं नसीब होता। छपरियों को तो ऐसा होता है, जबकि भाई के पास है एक गाड़ी, भाई के पास सोने की चेन है, भाई के पास आईफोन है, तब भी भाई के पास कुछ नहीं है। एक टाइम का निवाला नसीब नहीं होता है, फुटी कौड़ी नहीं है जेब में। अगर बाजार में तू जाएगा और आईफोन लेकर, बड़ी बड़ी कार लेकर, सोने की चेन पहनकर और बोलेगा कि मैं गरीब हूँ, प्लीज थोड़े से पैसे दे दो, चिल्लर दे दो, लोग जूते मारेंगे। जूते क्या, बाजार में जो सब्जियां बिक रही है ना, वही सर पे मार के फोड़ देंगे। इतना दिखावा मत करा कर। और ये भाई को तो पता ही नहीं है कि कब रोना है कब हंसना है। मैंने इसके बारे में पहले बात कर ली थी और फिर से बात नहीं करना चाहूँगा, पर थोड़ी तो कॉमन सेंस रख यार। और भाई के 3-4 डिस्ट्रैक्ट रिलीज कर दिए, 3-4 ना, एक का नाम है बवंडर, एक का नाम है भूचाल और एक का है भूकंप। बी, तीनों का नाम बी से। और जबकि बीबी की वाइस ने भी इसको रोस्ट नहीं करा है। हर्ष बेनीवाल, कैरी मिनाटी और एक गेमर मिटपेट और ट्रिगर्ड इंसान, इन सब ने रोस्ट कर दिया। और एक रोस्टर के बॉस, इन सब ने रोस्ट कर दिया। और सब पे झाड़ रहा है। ये जो जितने भी यूट्यूबर्स छोटे से लेकर बड़े, सब जितने भी इसको रोस्ट कर रहे हैं ना, ये उनको बोलता रहता है छपरी यूट्यूबर्स। और ये जितने भी छोटे से लेकर बड़े जितने भी यूट्यूबर्स हैं, सबको ये बोलता है कि जितने भी मेरे ऊपर वीडियोस हैं, आज के आज डिलीट चाहिए। अगर आज के आज डिलीट नहीं हुई तो कल मेरे से बुरा कोई नहीं होगा। एक बार दिख जाना, औकात याद दिला दूंगा। भाई ये बार डोले, तब भी एक रात का निवाला नसीब नहीं होता। औकात की बात करते हैं भाई, इतनी बड़ी सी आवाज़ है, इतना बड़ा सा मुंह है, एकदम हट्टे कट्टे है भाई, ऐसा लगता है रोज 4-5 किलो प्रोटीन लेते, पर तब भी एक टाइम का निवाला नसीब नहीं होता। ये जो दुख दर्द दिखा रहे हो ना बेकार का, इसी से जनता का तुम सपोर्ट ले सकते हो। पर हम जो लोग हैं जो ये सब नहीं दिखाते, वो लोग को जनता वैसे ही सपोर्ट करती है कि नहीं? जनता तुम्हारे सपोर्ट पर कभी नहीं आएगी। अगर आ भी जाती है तो बस थोड़े टाइम के लिए, फिर तुम अपनी असलियत खुद ही सामने ला देते हो और फिर जनता तुमसे भागने लगती है। एनीवेज, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। और आज मुझे भी नहीं पता कि मैंने क्या क्या बोला है जोगिंदर के बारे में, जोगिंदर को कैसा मैंने रोस्ट करा है। बहुत दिन बाद रोस्ट करा है यार, करीब 1-2 महीने हो गए। और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और ऐसे ही बने रहना, एक प्यारा सा कमेंट कर देना। मैं बोलता हूँ उसकी नेक्स्ट वीडियो में, जो कि पता नहीं कंटेंट मिलेगा तो करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, सी यू ना, सायोनारा, सी यू लेटर, बाय।